होटल फेडरेशन ऑफ राजस्थान ने पर्यावरण संरक्षण एवं हरित भविष्य की दिशा में एक महत्वपूर्ण पहल करते हुए रेड एफएम के साथ मिलकर एक व्यापक पौधारोपण अभियान का आयोजन किया है यह अभियान महात्मा गांधी इंग्लिश स्कूल गणपति नगर रेलवे कॉलोनी रेलवे स्टेशन के पास सम्पन्न हुआ जिसमें स्कूल के अध्यापक गण और बच्चों के साथ मिलकर 500 सौ पौधे लगाए गए और वितरित किए गए इस पौधारोपण अभियान का मुख्य उद्देश्य बच्चों में पर्यावरण संरक्षण के प्रति जागरूकता फैलाना था इस अवसर पर होटल फेडरेशन ऑफ राजस्थान के अध्यक्ष हुसैन खान ने बच्चों को शपथ दिलाई कि वे अपने द्वारा लगाए गए पौधों की देखभाल करेंगे और उन्हें बड़ा होने तक संरक्षित करेंगे उन्होंने बच्चों को संबोधित करते हुए कहा की बच्चे हमारे देश का भविष्य है उन्हें बचपन से ही पौधे लगाने और उनका ध्यान रखने की सोच विकसित करनी चाहिए वर्तमान समय में जंगलों का तेजी से खत्म होना शहरीकरण का बढ़ता विस्तार गंभीर चिंता का विषय है इस कार्यक्रम में फेडरेशन के वरिष्ठ उपाध्यक्ष रणविजय सिंह स्कूल के प्रिंसिपल विनीता सहित सही कई अन्य गणमान्य व्यक्ति उपस्थित रहे उन्होंने भी इस अवसर पर अपने विचार व्यक्त किए और बच्चों को पौधों की देखभाल के महत्व के बारे में जागरूक किया रणविजय सिंह ने कहा कि इस प्रकार के अभियान न केवल पर्यावरण संरक्षण में मदद करते हैं, बल्कि बच्चों को प्रकृति के करीब लाने का एक उत्कृष्ट माध्यम भी है इस कार्यक्रम में होटल फेडरेशन ऑफ राजस्थान के अध्यक्ष हुसैन खान वरिष्ठ उपाध्यक्ष रणविजय सिंह कार्यकारिणी सदस्य अंशुल ग्रोवर पीयूष गुप्ता और कई अन्य सदस्य भी उपस्थित रहे सभी ने मिलकर इस अभियान को सफल बनाने में योगदान दिया और बच्चों को प्रेरित किया इस पौधारोपण अभियान की सफलता को देखते हुए फेडरेशन ने भविष्य में भी इसी तरह के और अधिक अभियानों का आयोजन करने की योजना बनाई है उनके अनुसार यह न केवल पर्यावरण संरक्षण के दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है बल्कि समाज में जागरूकता फैलाने और बच्चों को सही दिशा में प्रेरित करने का भी एक उत्तम प्रयास है होटल फेडरेशन ऑफ राजस्थान का यह पौधारोपण अभियान एक सराहनीय पहल है जो न केवल पर्यावरण को संरक्षित करने की दिशा में महत्वपूर्ण है बल्कि बच्चों में पर्यावरण के प्रति जागरूकता बढ़ाने में भी सहायक है ऐसे अभियानों से समाज में सकारात्मक परिवर्तन लाने और हरित भविष्य की नींव रखने में मदद मिलेगी